हाँ Yeah. बोलो बोलो what I'm gonna say now. सो हेलो एवरीवन, वेलकम टू बैक और यूट्यूब का चैनल। आज अपन अपने बाइक पे लगा रहे मोबाइल होल्डर। जैसा कि आप देख पा रहे हो, ये अपना मोबाइल होल्डर अपन ने लगाया है और ये स्पेशली सिर्फ आरसी KTM आरसी के लिए है, क्योंकि इसका हैंडल पे आप देख ही सकते हो कई जगह ही नहीं है लगाने के लिए। सो ये जो है, ये पे जो अपना मिरर का जो स्क्रू होता है वहीं पे लगता है। सो एज यू कैन सी, और इसका ये जो वायर, इसको ये कनेक्टर क्यों दिया है मुझे पता नहीं। यूजुअली जो दूसरे मोबाइल होल्डर होते हैं उसको 2 पोर्ट्स रहते हैं बैटरी को कनेक्ट करने के लिए। इसका ये चार्जिंग यहाँ पे ब्लू CC मुझे लगता है यहाँ पे ये जो ब्लैक और रेड दिख रहा है आपको, सो ये दोनों को ही कनेक्ट करना है मुझे। सो एज यू कैन सी, ये मैंने चाबी चालू की और ये अपना मोबाइल चार्ज हो रहा है। सो इसका जो मेन कनेक्शन है वो यहाँ पे मैंने ज्वाइन किया है। तो अभी अपन इसको टेप करेंगे और एक जो कवर है अपना पैनल है लगा देंगे वापस से, और ये मोबाइल मस्त चार्ज हो रहा है। ये टेप लगा दे इसको, मस्त वायर को, ये वायर सीधा ऊपर। इसको थोड़ा मैं लूज ही करूँगा
टर्न 1 मार पाऊँ मैं अच्छे से। सबको फाइनल एक सिनेमैटिक शॉट दिखा दे। चलो आई डोंट नो ये केटीएम वाले ने ये ऐसे नट्स क्यों दिए प्लास्टिक के, जो कि फेयरिंग के इधर हुक में अटकते, जो कि बहुत बकवास लगते हैं मेरे को ये टेक्निक। तो इसको लगाने को वही बहुत तकलीफ होती है। वैसे अपना फेयरिंग तो आधा लग चुका, अंदर अटकाना बाकी है। पूरा पसीना पसीना हो गया मैं, जो कि मेहनत का पसीना है अपना। सो आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और शेयर कीजिए अपने केटीएम वाले दोस्तों के साथ। और जो आरसी यूज़ करते हैं और जो भी अपना आरसी के ऊपर मोबाइल होल्डर लगाना चाहते हैं तो उनके लिए ये जो होल्डर है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। सो प्लीज़ शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। सी यू, टेक केयर, बाय, स्टे होम, स्टे सेफ। ये ना येतो ते तू असं पण fresh. Too many people be calling my phone, but I never be picking it up. Got everyone that I need in my circle, I never be going and switching it up. Rocking with the people.